लागी सबको कहे लागी बुरी बलाय और लागी जब जानिए जब वार पार हो जाए। बोलन में सीसी अम्मुक खोलन में सीसी हो और डोलन में सीसी अली जीवन सो जी की है। कहत बिहारी हरत में सीसी हास और करत में सीसी अत आनंद घनी की है। पौढ़न में सीसी भोज भारत में सीसी कर और धरत में सीसी दैन सुखत आमी के हैं। गत करनी की हरनी की तुमनी की कहो और कहन बसी की ये सी की हासी सी कहाँ सी की है। अमर बहिया ये डवाले लागी जब रे होन लागे व्यवहार। हाँ, जिस समय महोबा में सारी राया प्रजा रनवास अफसोस में उस समय वो दो पक्षी गिजनी और गिजना दोनों को समझाया उदल ने। कहने लगा पता लगावा तुम हो जाई और कर दे काम महोबा की यार। पता न लागे जो भौजाई का थोड़ैया तो रोए रोए मर जा। हामी भर के गढ़ महोबा में अब पंचन के सुनिए बयान। हामी भर के गढ़ महोबा में और महोबा से हुए तैयार। उड़ गए पंछी पे गढ़ महोबे से दोनों उड़ आकाश से कांप जा। धावा बोल दो पंछन ने शंका थी पहले कि ऐसा न हो मछला नैना गढ़ पहुंच गया है। तो पहले धावा नैनागढ़ का और हुआ ना मिली मछंद ना। चारों दिशा का घूमने लागे और सारे शहर चले मझिया। क्या हाल हो गया पंछियों का। पूना से तारा यो पटियाला पूना से तारा यो पटियाला देखो शहर मझावन जाए। बालक बुखारा पैर देखो कहूँ नहीं मछला पड़ी दिखाए। दिल्ली कनवजे दिल्ली कनवज सारा देखो पैना मिली मछन देना। गिजना स्वास्थ्य पैमाने अपने मायो बिजली से लागू बतान। अब पता न लागू पे अब मछला का अब तो रहो ठिकाना नेहा। का बतेबे हम होए माँ और काऊ दल से बतेबे हाल। गिजना ने दिया जवाब
कि जब से आई मछला बेटी महवे वाले बीच मैदान, तब से देखो ना मछला को और सूरत गई हमें का भूल। ऐसा तो नहीं होता है कि हम उसी गांव से निकल आते हो और फोटू न चिन्हा थोन मछला के तासे नहीं मिलत या मछंद ना कितनी बोली पे वाह माओ के माँ जोड़ा से दिन हो जवाब रूप गया अगर रानी मछला अब रूप गया अगर रूप गया अगर मछला बेटी तवा खा रूप न बरनो या ऐसी बेटी है राघव मच्छी जिनका रूप न बरनो जाए। चार चतुष्पद चार खाग और चार फूल फल चार के सो पूरो पुण्य बिन मिले न ऐसी ना। कमल से कर चरण उंगली को समरंग और चंपा बरन तन जंघा जग जैन है। एड़ी नारंगी से ओरोज श्री फल से और बिंबा से आधार दंत दावण बेजन है। कीर कैसी नासका आली कैसे केस और खंजन कैसी चपलता कपोल कंठ गैन है। गत गजराजसी और कट मृगराज से है कैसे घूंघट अरे मृगा के ऐसे नैन है। सहर मझाओ पंचन ज्वाला सिंह का अब मछला खड़ी अटा माया उड़द पखेरू पर सुनवा देखे। उड़द पखेरू मछला देखे तो मन में बहुत खुशी हो जाए। सोचे लागी पे मने अपने माँ दिल माँ एक आवे एक जाए तो पंछी पे भोरना ही हार के तो पंछी पे मोर मैं हर के तो पंछी पे मोर मैं के महलन में आजे पर दिखाए। ठाढ़ी अटम मछला बेट जो ऊपर कर रही है नेहा बेंदा चमको है माथे का और कर रहे करन फूल बजार कितनी प्यान के मन अपने माँ कितने जान गए मन अपने माँ जब गजना से दिन हो जवाब। कौन सा शहर या है स्वामी अब मछला बेटी पर थी दिखाए। पंछी बोलो समय ज्वाला सिंह की राज पथरीगढ़ भारी राजा पथरीगढ़ का देखे किला बेच के माल सुनो वटा देख मछला सुनो वटा देख मछला का दोनों पंछी उतर गया। नेगा बदल गए भैया सुनवा कहो पंचन पर डोल के गया अगर के पंछी पे मछला बेटी और छाती से लीने लगा। रोवे लागी भैया अंता मारे चौरे आंसू चाली बहा व्याकुल पड़ गए व्याकुल पड़ गए भाई अपने अटा मारे नो से लागी सी सके बा
और पंछी से लागी बता, ए पंछी हाल बता दिया तुम महुए का, कैसे है देवर हमार, देवर हमारो कैसा कर लो महुए वाले बीच मैदान। माता सासुर कैसे मोरी, रैयत कैसी महुआ के, अब कैसा परौना मोरी गोद, कैसा परौना पर मोरी गोद का, स्वामी कैसे हमें हमारा, रैयत कैसे घर महुआ, रैयत कैसे घर महुआ के, रे पंछी हमका देव बता। उस समय गजना बोलो और मछला से बीन हो जवाब, हाय हाय मची है महुआ माँ और सबको तजे है अन्न प्रसाद, माता देव मरी जात है, ले ले नाम मछल रे क्या, कुंवरी अंदर सी रो रो मर रहो, कुंवरी अंदर सी पर रो रो मर रहो महुए वाले बीच मैदान। देवर तुम्हारो उदल बाकड़ा, हारा रा तलफत है महुआ मां, मगर पता लाग जाए जोने देना बघूदल का, तो तुम्हें सफरवाए कीर्तु अताल। हाय हाय कर मछला बोली और पंचन से लागी बतान, जाके कह दे तुम महुए मां। पंछी सुन लो बात हमार, आशा छोड़ दिए अब मछला के, भूल जा याद मछन देखे। दूलम होएगा कर महुआ और दूलम होएगा कीर्तुआ ताल, बड़ा ललैया भैया राजा हर देखे केला बेझके माँ, देवी चंडी पे खे बसमा, देवी चंडी पे खे बसमा या खे भगवान संसा। आशा छूट गा मुई महुआ का, सबसे मोरी कह दो राम जुहार, ब्याट कुंवर कहो देवस, सब रैयत से कहो जुहार। गोदे खेलौना दल बहादुर, कहिए प्यारे लड़लवा क्या, नगर महुआ की अब जागा, नगर महुआ की अब जागा माँ। राजी कहो मछन देके, मछला रानी पे हो गए बेरानी, मछला रानी पे हो गए बेरानी, तो आशा छोड़ दे बना भर रहा वीर बेदला को चढ़वैया, वीर बेदला कवा चढ़वैया, तो छोड़ दे याद बना भर रहा, कठल मबासी या पथरी गढ़ है, रात देना छड़े मैदान। पंछी बोले हैं वही समय आमा, मछला से लागे बता, वहाँ पे बहादुर वकर महुए मारे गढ़िया खोल के कराए देता, वहाँ पर दानी पे जगदम्बा का तवा खाए वहाँ खा लीजिया। चिंता न राखे से अपने मन में, फिर के मिल जाए महुआ गांव। सारा हाल कहो पंछी से, अब सब महुए का पूछो हवाल। वादा करके मछला कछ दिन में आए जे उदला, धीरज राख अपने मन में।
कछो के देवस जननी धर धीरा अब कपन सहत यही है रघुवीरा न सचर मार तुम्हें ले जई है तेहू पर नारदा जस गुन गई है कछु देना के लिए प्यार सामा तो आ जाए देव का उदरा इतना कह के पंछी उड़ाने अब महुआ के पकड़ गिराए उलट पखेरू पर चली आवत है या रास्ता पकड़े महुआ के अब चीला बाज का जो कहूँ जाके तो खेतन के जाते कन्यावा का या कछु देना का या साकर का महुआ थोड़ा दाब के जा लाग कचहरी नुनिया लाग लाग कचहरी नुनिया लाग गाढ़ा गरम लाग दरबा जाके जो सना का बंगला मारना कुकाहू से गुआन बता याद करते जब मछला छात्री मन ही मन पछता बातें हो रही हैं महुए में पंछी ना लौटे महुआ में पता न लागो पता न लागो पता न लागो मछला नाव का उड़ के कौन लोग का जाए पंछी दाखिल हुए दरबार पहुंच गई जाए नेगा बदल गए पगूदल गई और पंछन पे डोर गए एक एक पकड़े उदल पाकड़ा एक मंडरी खयोता पता बतावा तुम पता बतावा कहाँ कहाँ गई मछन देना तो बोल गई पंछी में वही समय बोल गए पंछी पे वही समय माया वाला से बताऊं वहीला पता ये का लागो ना पता ना ये का लागो ना कौन है देश का गए मछन देना अरा नहीं करी द पंछन आल्हा छाती हाथ रहो दबाए हाय गुसैया वो परमेश्वर करता का है रचो भगवान पानी पूरा गगन मोबे कर उठवा हुई गिरता पंच पूरा पन्ना पड़का पंच पूरा पन्ना पड़का रे मोहबे वाले बीच मैदान जान के पंछी मन अपने आहला महवे महवे उदास साची बात कही गिजना ने अब आल्हा से लागू बताऊं कि पता लागगा मछला का ज्वाला संग पथरी का राजा तो देखे किला बेच गई मां लंगुर भेज के हुआ देवी का हुआ ने लीनो पलंग मंगाए छल हुई गए महोबे मां ओखे मन मां अस लागी थी आशिक हुआ मछल दे साथ चंडी देवी का वरदानी चंडी देवी का वरदानी तवा कई मारन दिया
इतनी बात सुनी उदल नहीं जब हर के सुना पाया। मैं खोद के गढ़िया ताला कर दे बंजर देश दे करवा। मैं मारे मारे तलवारन के भी घन दे फैला। वह नहीं जानो अपने मन मान नहीं सूर बराबर का सूर बराबर का पावसन। सूर बराबर का पावसना जैसे बह गई तरवा। मैं बंश बोल रहे हूँ ज्वाला सिंह का। मैं बंश बोल रहे हूँ ज्वाला सिंह का। पानी राखों के दुआ किया। भवके ना हर गर्म होवा माचों पाबी में भवक रोसा। लाल पतर या बगूर दल के तो जैसे सियर उठाए कोर्रा। नगर में होवा की जागा माँ दुईदा प्यार मुँह छपाया। तेगा तौले गर्म हवा में दंड कथ देव कुंवर का लाल। ऐसे आहला से वालत है इके मन से तुम अज्ञा दे दिया छुई दिया का बजा के तारो। पाजे भगवती पथरी गल माथ दो माई के आँख रैया। रात के चोरी करी ज्वाला से। रात के चोरी करी ज्वाला संग। दिन के चर्जे बना पड़ा। माता मछला के बदले माँ ओ खिसुआ पंख निकाले यहाँ उठा। डोला ले यहाँ सजादी को और कर यहाँ ब्याह नल शीशा को। चाचा बोला था वह मुँह के मर सुन ले देवे के उतरा। कठिन मवासी पथरीगढ़ है सुन ले दशराज के लाल। कंकर पत्थर के वहाँ धरती है वहाँ पर म्याख गड़ेगी ना। बड़ी लड़ाई है अब जादू करे सुन ले दशराज के लाल। है उदल ने दिया जवाब मुई भय नहीं है काल का। मैं जादू का नहीं डराऊं। नी के मन से क्या दे दिया छुई दिया कब जाके तारो। चाचा वाला था वह मौके माँ बघू दल से लाग बता। ऐसे काम सने का नहीं बेटा मोरी बना पर राव। चोरन चोरा पहले चलिए पथरीगढ़। अब मिलिए जाए मछले साथ। लाहौद किए ये पथरीगढ़ का मान देव के उदराज। दो भेष बनाइए उदल। मैं तो पथरीगढ़ में बाबा बनिया हूँ। उदल तय बन जाए समनिहा। बातें हुई है पैब मछला से तो हमरे काम सफल हुई। नगा देवे वालो तब होशियार बना पड़ा। आज्ञा लेके नुनियाल हाथ से
चाचा और उदल दोनों वीर भय तैयार। जौन चलो बेंदला का चढ़वैया जना हर जौन बना पड़वा। चाचा वाला थवा मौके, चाचा वाला थवा मौके मर सुन ले 10 राज के लाल। बड़े चुपके का काम है, भेद ले ये पथरीगढ़ तो तोरे काम सिद्ध हुई। ऐसा न कर कि जाते रार मचा दूं, तोरे न चढ़े सिर गए काम। तो जद कमारो उदल बहादुर, जद कमारो उदल बाहर और कन्हा जौन बना पर। चाचा सुन ले, चलता हन पथरीगढ़, भेद तो बिल्कुल छिपाए पर जय सामना कहूं दुश्मन का। अरे तन को कह दे वो तर चढ़वा को। चाचा मैं पहली गाड़ी माँ बोलो ना ना दूसरे माँ दे हूँ जवाब। मैं तीसरी दैया यूं मानो ना मुख माँ पेड़ दे हो तरवा। मैं पथरीगढ़ की अब जागा और ड्यूढ़ी गर्द दे हो करवा। पर जहां तक साधो सधे तो जरूर ना चर्चा चली हूं महोबा के। दोनों बहादुर जमकत जात, बाना बदल के बना पर रहा। बाबा का भेष चाचा सैयद और उदल मनिहार के भेष में चमकत बहादुर पहचानो जात है। चमकत बहादुर पहचानो जाता है। रसंका काल काल कहना ये के होते तयब महवाल तहां के तकाल चाल दैया। वाह बेंदला का चलो भैया तो पथरो से राज काला। मनमा माला मनमा माला फटाला तयावर दादी काट बना पड़ा। सामना ज्वाला शंका जब द्वारे में बजे तलवार। जब बदला ले ले भौजाई का, जब बदला ले ले भौजाई का। जब छाती का डाह बजा नालत मोड़ी पर जिंदगानी का। या बेगा बांधे का धेर का कछु देना का आरसा करके पथरीगढ़ चमक के जाए। कुछ दूरी बगिया केरी जागा मां ठहरो जाए बगीचा मां। पथरीगढ़ की अब बगिया मां। अरे जवाना न डर दो मेरा